सोचो जरा, एक छोटी सी खांसी की दवाई जो बच्चों को ठीक करने के लिए बनाई गई थी, आज वही उन बच्चों के मौत का कारण बन गई है। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में सिर्फ 32 दिनों में 15 बच्चों की मौत हो गई। कारण है एक कफ सिरप जिसका नाम है कॉलड्रिप। कॉलड्रिप कफ सिरप से मध्य प्रदेश में 16 और राजस्थान में 4 बच्चों की मौत हुई, जिसके बाद ये आंकड़ा 20 तक पहुंच गया। कफ सिरप से मध्य प्रदेश में 16 और राजस्थान में 4 बच्चों की मौत हो गई है। जांच में पता चला है कि इसमें 48.6% डीजी मिला था। यह एक ऐसा जहरीला केमिकल है जो रोशनी को पूरी तरीके से नाश कर देता है, नुकसान पहुंचाता है। नियम ये कहते हैं कि सिरप में सिर्फ 1% डीजी हो सकता है, लेकिन यहाँ तो 480 गुना ज्यादा जहर डाला गया था। सोचिए कितनी बड़ी लापरवाही यहाँ पर हो रही थी। बात यहाँ सिर्फ 15 बच्चों की मौत की नहीं है, सवाल यहाँ पर सिस्टम से यह है कि हमारी रक्षा की जिम्मेदारी कौन लेगा जब तक असली जिम्मेदार को सजा नहीं मिलेगी। और माता पिता का दिल यही पूछे कि हमारे बच्चों की जान की कीमत क्या थी।